Today I am standing at the छत of my पड़ोसी, यानी कि पड़ोसी का रूफटॉप. You've gotta know that nothing lasts forever. Good morning everyone, my name is Johnny and you are watching TechPiece and आज की वीडियो के अंदर I'm going to be showing you guys, I'm going to be building that PC जिसके बारे में तुम लोग को थोड़ा टाइम पहले बताया था. New build आने वाला है. Exactly, वही वाला PC. आज का वीडियो उसी PC के ऊपर है. And you know what guys, सारे के सारे पार्ट्स की डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दी है. So if you want to buy any part / all parts तो डिस्क्रिप्शन के अंदर जाओ यार. डिस्क्रिप्शन के अंदर सारे पार्ट्स की लिंक दी है. परचेस लिंक डाउन इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. बाय द वे जब भी मुझे टाइम लैप्स की रिकॉर्डिंग करनी पड़ती है आई हैव टू ऑलवेज गो देयर एंड दैट इज मेरे पड़ोसी की छत. बट फॉर नाउ Mamma mia, let's begin the show! Let's go! I said I'm moving too far. Getting lost. Okay, so after seeing the PC montage, अब समय आ चुका है to talk about those components जिन components की मदद से हमने इस कंप्यूटर को असेंबल किया था. सबसे पहले बात करेंगे about the processor. प्रोसेसर के लिए हमने लिया है इस कंप्यूटर के अंदर Ryzen का R3 1200 के अलावा Ryzen का 1300X भी आता है. लेकिन बात ये क्या है, बात यह है कि 1200 एंड 1300X दोनों के दोनों प्रोसेसर्स 3.9 GHz पे जाते हैं मैक्सिमम. और अगर आपके पास ओवरक्लॉकेबल रेडी मदरबोर्ड हो तो आप 1200 को भी 1300X के ऊपर ले आ सकते हो. दैट इज व्हाई 1200 लिया मैंने. 1300X एंड 1200 दोनों के दोनों यानी कि ये वाला भी एक प्रॉपर क्वाड कोर प्रोसेसर है, यानी कि 4 कोर और 4 थ्रेड. इस प्रोसेसर के अंदर 3.2 GHz पे इसकी फ्रीक्वेंसी आती है, बेस फ्रीक्वेंसी. लेकिन आप चाहो तो इसे ओवरक्लॉक कर सकते हो. एंड दिस बीस्ट, actually I'm calling it a beast, yes, and this thing can actually go up to 3.7 GHz without any problem. And अगर आप प्रॉपर वोल्टेज को ट्वीक करते हो then this thing can definitely go up to 3.9 GHz. वाह. अब बात करते हैं अबाउट द मदरबोर्ड. जब मैंने बात करी अबाउट ओवरक्लॉकिंग इट, इसका मतलब यह है कि ओवरक्लॉकेबल रेडी मदरबोर्ड होना चाहिए. तो ओवरक्लॉकेबल रेडी मदरबोर्ड आते हैं दो टाइप के. एक तो होता है B350 चिपसेट का, दूसरा होता है X370 चिपसेट का. X370 इज ऑन अ कॉस्टलियर प्लेटफॉर्म एंड B350 थोड़ा सस्ता आता है. तो हमने आज की कंप्यूटर के लिए चूज करा है B350 फ्रॉम Asus, द Asus Prime Plus B350. ये मदरबोर्ड जो है इट कैन ओवरक्लॉक दिस प्रोसेसर विदाउट एनी इश्यूज. एंड ये मदरबोर्ड इसको ले जा सकता है अप टू 3.7 GHz 3.9 GHz बिना किसी दिक्कत के. क्या है इसके अंदर? वेल इसके अंदर 4 स्लॉट्स हैं DDR4 के. बेसिक चीज है. इसके अंदर 64 GB की मैक्सिमम रैम आप यूज कर सकते हो. इसके अंदर M.2 का पोर्ट है, बट वो M.2 NVMe यानी कि PCIe लेन वाला नहीं है. इसके अंदर जो M.2 है वो SATA लेन वाला है. बट देन I am not going to be using M.2, so I have no issues in that thing. एंड इस मदरबोर्ड के अंदर आपको प्रॉपर USB 3.1 जनरेशन 2 यानी कि USB का पोर्ट जो कि सपोर्ट करता है अप टू 10 Gbps की स्पीड आपको इसके अंदर मिलेगा. तो कि बढ़िया चीज है, बेहतरीन चीज है. मदरबोर्ड के अंदर हमको मिल गया है B350 Asus का प्राइम मदरबोर्ड जो कि एक फुल साइज 80 मदरबोर्ड है. बढ़िया. अब बात करते हैं अबाउट द ग्राफिक कार्ड, द मेन हॉर्स पावर इन द कंप्यूटर सिस्टम. तो इस कंप्यूटर का नाम लगाया है GTX 1050 Ti. असल में देखा जाए ना तो 1050 Ti जो है वो सही में प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो के हिसाब से वन ऑफ द बेस्ट गेमिंग ग्राफिक कार्ड है आज की तारीख का. ये वाला है OC एडिशन. OC मतलब ओवरक्लॉकेबल नहीं, ओवरक्लॉक्ड ग्राफिक कार्ड. बट बेसिकली गाइस अगर तुम चाहो तो सस्ता वाला ग्राफिक कार्ड भी ले सकते हो, यानी सस्ता वाला मतलब GTX 1050 Ti का मिनी वर्जन, उसको भी हम ओवरक्लॉक कर सकते हैं. जितना ये है ना उतना ही वो भी बच जाएगा. तो फिर 1050 Ti हो गया हमारे पास, जिसके अंदर 4 GB की VRAM है, जिसके अंदर मेमोरी बस की बैंडविड्थ 128 बिट की है. बेसिकली टेक्निकल चीजों के बारे में बात करने से मतलब नहीं है, बिकॉज दिस ग्राफिक कार्ड हैज एक्चुअली गॉट द हॉर्स पावर टू रन ऑलमोस्ट एवरी गेम एट 1080p ऑन हाई टू वेरी हाई टू अल्ट्रा सेटिंग्स. तो बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है, एक नंबर ग्राफिक कार्ड. और अब बात करते हैं ग्राफिक कार्ड के बाद पावर सप्लाई यूनिट की. पावर सप्लाई यूनिट के लिए हमने लिया है इस कंप्यूटर के लिए VS550 वॉट पावर सप्लाई यूनिट, कोरसैर की साइड से ऑफ कोर्स. बट बेसिकली गाइस बात ये है कि ये कंप्यूटर मैक्सिमम 400 वाट का यूज करेगा एंड किसी भी कीमत पर ये कंप्यूटर 500 वाट का भी यूज नहीं कर सकता, 450 का भी नहीं कर सकता, क्योंकि 65 वाट का तो प्रोसेसर ही हो गया,
75 वॉट्स का ग्राफिक कार्ड हो गया एंड उसके बाद थोड़े बहुत वॉट्स इधर उधर हो जाते हैं, लेकिन तब भी 450 वॉट तो पहुंच ही नहीं सकता ये ग्राफिक कार्ड, सॉरी ये पूरा कंप्यूटर 450 वॉट तो पहुंच ही नहीं सकता। बट दी ओनली रीजन ही गॉट हिमसेल्फ अ 550 वॉट का पावर सप्लाई यूनिट इज बिकॉज ही वांटेड टू अपग्रेड इन फ्यूचर। ठीक है, कोई इशू नहीं, सॉरी। और अब बात करेंगे अबाउट द प्राइमरी मेमोरी यानी कि रैम। तो हम लोगों ने लिए इस कंप्यूटर के लिए 4 GB की 2 स्टिक्स जो कि है कोर्सर वेंजेंस की। कैश लेटेंसी है इसकी 15/15/15/35/36। तो ये है इसकी कैश लेटेंसी और ये आती है 2400 मेगाहर्ट्ज पे, टोटली कंपैटिबल विद राइजन। लेकिन अब तो नए बायोस निकल चुके हैं मदरबोर्ड के लिए, तो सारी की सारी रैम कंपैटिबल हो गई है अब राइजन के ऊपर। तो ये हो गई हमारी रैम। और कैबिनेट की बात करते हैं। आखिरी चीज है कैबिनेट। इस कंप्यूटर के लिए मैंने कैबिनेट चूज करा था सर्कल का एलिगेंटोर, जिसका रिव्यू मेरे चैनल पर डाला हुआ है। तो अगर तुम लोगों ने रिव्यू नहीं देखा हो सर्कल के एलिगेंटोर का तो प्लीज जाके उसका रिव्यू देख लो, और अगर फ्री हो तो फिर मेरे चैनल के ऊपर दूसरे वीडियो भी डाले हुए उनको भी देखो, दे आर गुड वीडियोस, हैव अ लुक ऑन देम। तो फिर सारे के सारे पार्ट्स के बारे में बात हो चुकी है आज के वीडियो के अंदर। और अभी के लिए चालू करते हैं पीसी का बिल्डिंग मोन्टाज ऑन योर स्क्रीन राइट नाउ। बूम बूम। I said I'm moving too far. Get to glass. You're looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting. आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है गाइस। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। अगर तुमको अच्छा लगा ये वाला वीडियो तो प्लीज गिव दिस वीडियो अ थम्स अप, अ बिग थम्स अप फॉर दिस वीडियो राइट नाउ। अगर नए हो तो फटाफट से करो सब्सक्राइब गाइस, एंड इफ पॉसिबल डू शेयर माय वीडियोस। एंड टिल देन आई जस्ट वांट टू से वन थिंग, डू व्हाटएवर यू वांट टू डू एंड व्हाटएवर यू आर पैशनेट अबाउट। एंड गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलो, एंड आई विल बी मीटिंग यू इन द नेक्स्ट वीडियो। टिल देन पीस आउट स्क्वाड फैम।